वाह! यहाँ तो छोटी बेबी अपनी मम्मी की गोद में बैठी हुई है और उसके बगल में उसकी आंटी भी है। ये दोनों लगते हैं खेलने के लिए यहाँ पर आए थे, पर उनकी बेबी उनके गोद में आकर बैठ गई है। ओह नो! लगता है बेबी का तबीयत ठीक नहीं है, इसलिए वो गोद पे आके बैठी है। हमें तो इसका इलाज कराना होगा और डॉक्टर तो हमें बुलाकर रखना होगा ज़रूर से। बेबी तुम्हें क्या हुआ है? अरे इसे तो बुखार है लगता है। और इसीलिए उसकी मम्मी उसे अपने गोद पे रखी हुई है और उसकी आंटी उसके लिए परेशान है। चलो हम डॉक्टर को बुला कर लाते हैं और बेबी को इंजेक्शन दिलवाते हैं, तब बेबी ठीक हो जाएगी और फिर वो फिर से खेलने लगेगी। चलो हम डॉक्टर को जल्द से जल्द ढूंढ के लाते हैं। इनकी मम्मी बहुत परेशान है और आंटी भी परेशान है, इसलिए दोनों रो रहे हैं। चलो हम बेबी को उठाकर ले जाते हैं और डॉक्टर के पास उसका इलाज करवाते हैं और फिर बेबी जब ठीक हो जाएगी तो वो ढेर सारे बच्चों के साथ खेलेगी। ओह नो! यहाँ क्या हो रहा है? यहाँ तो दोनों डॉल्स जंगली जानवरों को घास खिला रही है और दोनों जंगली जानवर सामने आकर घास खा रहे हैं। नहीं, ये तो पालतू जानवर है, जंगली जानवर नहीं है। ये तो गाय है और एक हिरन है। ओह नो! चलो तुम लोग अच्छा काम कर रहे हो, दोनों घास खिलाओ। हमें जंगली जानवरों से भी प्यार करना चाहिए और पालतू जानवरों से भी। और पालतू जानवरों को घर में परेशान नहीं करना चाहिए, हमें उन्हें अच्छे से घर पे रखना चाहिए। ये तो बहुत अच्छा काम तुम दोनों कर रही हो। तुम दोनों पालतू जानवर आराम से घास खाओ और आपस में झगड़ा मत करना। मैं तुम्हारे लिए ढेर सारा घास और मंगवाता हूँ और दोनों डॉल्स मिलकर इन्हें खूब सारे घास खिलाना। ये तुमसे बहुत प्यार करते हैं, इसलिए ये तुम्हारी बातों को मानते हैं। ये बहुत प्यारे हैं और इन्हें हम घर पर ही रखेंगे। अब इन्हें हम जंगल जाने नहीं देंगे। ये देखो हम जेसीबी से और घास मंगवा रहे हैं, बड़ा मज़ा आएगा। हमने सारे घास को जेसीबी पे लोड कर दिया है और ये जेसीबी अब ये सारे घास को लेकर जंगली जानवरों के पास भी जाएगी। हम कुछ घास यहाँ पालतू जानवर के लिए रख देंगे। चलो जेसीबी चलो, हमें पालतू जानवरों के लिए घास की व्यवस्था करनी है, उन्हें बहुत अच्छा लगेगा। ये तो बहुत हरे और मीठे ये क्या है? ये तो ट्रक में ढेर सारे फल हैं। अरे वाह, इसे भी हम पालतू जानवरों को खिलाएंगे। चलो ट्रक, ये फल हम पालतू जानवरों के लिए ले चलते हैं। हमने सारी व्यवस्था पालतू जानवरों के लिए की है। आज ये लोग बहुत खुश होंगे और इसे हम ले जाकर स्टॉक में रख देंगे और हम हर रोज़ जंगली जानवरों को एक एक करके फल खिलाएंगे। चलो ट्रक तुम भी आगे चलो, हमें जंगली जानवरों को फल भी खिलाना है। कार तुम भी रास्ता दे दो ट्रक को आगे बढ़ने के लिए। ये क्या हुआ है? अरे टैंकर ने तो कैमल को टक्कर मार दी है और बेचारा कैमल गिर गया। चलो उसे बचाते हैं। और लायन तुम जल्दी से टैंक को छोड़ दो, तुम ज़्यादा देर इसे कब्जे में नहीं रख सकते, वरना तुम लोगों को गोलियों से उड़ा दिया जाएगा। और जेब्रा तुम भी गलत काम कर रहे हो, तुम्हें टैंकर को कब्जे में नहीं रखना चाहिए। एलिफेंट तुमने स्कूल बस अपने कब्जे में ले लिया है, ये तो बहुत बुरी बात है। ये तीनों जंगली जानवर बहुत ही बदमाश है, तुम तीनों बहुत बदमाश हो। तुम तीनों ने इन गाड़ियों को कब्जे में ले लिया है, तुम तीनों पर ये कार्रवाई की जाएगी। चलो शैतानो, तुम लोग तीनों गाड़ियों को छोड़ दो, वरना तुम लोगों को बम से उड़ा दिया जाएगा। जल्द से जल्द तुम भागो। अरे ओ नो! यहाँ पर क्या हुआ है? यहाँ तो ट्रेन रुक गई है और स्कूल बस भी रुकी हुई है। लगता है ट्रेन खराब हो गई है, पर इस ट्रेन को जल्दी ठीक करना होगा, वरना स्कूल बस कैसे आगे बढ़ेगी। ये तो बच्चों का घर जाना लेट हो जाएगा, हमें बच्चों को घर जल्दी से जल्द पहुँचाना है। चलो ट्रेन को ठीक करवाते हैं।